I actually have a very particular view on this. I think it's about perspective. I think अंदर से जब हम as kids growing up, we don't realize the privilege we have. And we also do work hard, but probably there are people out there who are working just as hard or even harder. So it's about perspective. बाहर से ऐसा लगता होगा कि we get things easier, but I think it's just about acceptance. At the end of the day, there's somebody who's always working harder than you, so you have to keep putting in the work, and I think eventually that would come. And kudos to you. I think some really brave choices when it comes to film. So congratulations. Thank you. Hello. Anupam sir, on your left. Hi sir, this is Murtaza from Filmy Beat. Sir, my question is that of course you say that aap har ek film mein jaate ho like newcomer ki tarah jaate ho, but with you now, audience as well as us from the media, we have a credibility ki Anupam sir honge to picture achhi hogi. To kya kahi na ki aapko ek movie sign karne ke time pe pressure feel hota hai, because as I said, there's a credibility attached to your name. So this was the first film I signed after I had worked in US for 3 years. मैं US में था, न्यू एम्स्टरडम सीरीज़ कर रहा था जो नेटफ्लिक्स पे काफ़ी लोगों ने देखा है. उसके बाद जब मैं आया था तो मैं वहाँ जाके मुझे लगा कि मुझे अब जो काम करना है, क्योंकि व्हेन यू आर वर्किंग फॉर द लास्ट 40 इयर्स एंड यू डू मोर देन 540 फिल्म्स, देन यू वांट टू मेक योर जॉब डिफिकल्ट, एंड द ओनली वे यू कैन मेक योर जॉब डिफिकल्ट इज बाय थिंकिंग दैट यू आर अ न्यूकमर. मेरे को ये वेटरन वगैरह का जो खिताब है थोड़ा डरावना लगता है. दिस इज ऑल्सो world's way of telling you this is how we look at you. I want to look at myself in a completely different perspective. Of course I bring in my experience, my love for the any film that I'm doing, but because earlier I was running fast nowhere, now I'm walking slowly somewhere. Wow. So that is, I think, the I also have a question for the producers, Amit sir and Naveena ma'am. I wanted to know how easy or difficult was it to get such an amazing star cast together? You know, I'll be very honest. God has a plan for everything. So for me, Sai made all the difference. हमारे लिए, हमारे घर में और सेट पे Sai एक लक्ष्मी का रूप है, एक बच्ची का रूप है. When Sai came into the movie, everything fell in place within say a week or 10 days. So this credit goes to Sai, and it was a easy ride. There's a small trivia here. I don't know whether this is a fiction or truth. You will confirm it right now in front of everybody. Sai's dad said that she will do the film if the grandfather's role is being done by Anupam. That's the first truth. आपने ऐसा कहा है, कहते हैं हाँ कहा है. मैंने कहा ठीक है, then I can raise my money. And I remember, but that's another credibility that Mr. Manjrekar gave it to me. That's a big credibility coming from him. So yes, thank you. So Anupam sir जब लखनऊ में शूट कर रहे थे, तो जब ये पता चला कि ऐसे अनुपम सर का होना इसमें ज़रूरी है और हम इतनी बड़ी कास्ट अनुपम सर को कास्ट कर सकेंगे कि नहीं कर पाएंगे, ये भी क्वेश्चन मार्क था. सो देन वी टुक द फर्स्ट फ्लाइट एंड वी वेंट टू लखनऊ एंड वी वर प्रेइंग टू गॉड कि अनुपम सर हाँ बोलते हैं, क्योंकि अनुपम सर हाँ नहीं बोलते तो सब कुछ ना हो जाता है. थैंक यू सर, थैंक यू फॉर ट्रस्टिंग. नो, व्हेन आई हर्ड द स्क्रिप्ट इट वाज वंडरफुल. थैंक यू. मैं हेलो, मेरा सवाल परोश जी से. परोश जी, आपका एक्सपीरियंस मैं कुछ शेयर करना चाहूँगा. आप हमें बताएं कि साई एंड गुरु रंधावा ये कितने अच्छे एक्टर हैं. जो स्क्रीन पे ईज होती है ना, मेरे ख्याल से जो ईज दिखा पाता है ना, वो सबसे बेहतरीन एक्टर होता है. जो ये दोनों के बारे में मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि बहुत ही ईज है इनके परफॉर्मेंस में. सो मे बी इनकी ये पहली फिल्म है गुरु की, और सही की शायद तीसरी या चौथी फिल्म है, बट इतनी ईज मैंने किसी एक्टर में नहीं देखी. सो आई थिंक दैट्स अ क्रेडिट गोज टू बोथ ऑफ देम. थैंक यू. हेलो, इन द सेंटर,
हाय शिल्पा हियर फ्रॉम मायापुरी मैगजीन. सही मेरा सवाल आपसे है कि जिस तरह से हमने ट्रेलर में देखा कि आप आईएसए की स्टडी कर रहे हैं, तो रियल आपकी लाइफ में अगर पूछे तो स्टडी को लेकर आपका कैसा नाता था? मैं एक्चुअली बहुत अच्छी स्टूडेंट थी, लगती नहीं हूँ शायद, पर बहुत अच्छी थी. लगती हूँ, ओके, थैंक यू. मैं टीचर्स पेट थी, मैथ्स में टॉपर थी, तो मेरा बहुत अच्छा नाता था स्टडीज के साथ. पर एक्टिंग से प्यार हो गया, फिर क्या करें. पर अनुपम साहब से भी पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से हमने देखा है कि यूनिक लव स्टोरी दिखाई गई है, क्या कुछ आपके रीजंस हैं? आपने कहा स्क्रिप्ट तो वंडरफुल थी फॉर डूइंग दिस प्रोजेक्ट, और क्या कुछ रीजंस? आई थिंक द सब्जेक्ट वाज द मोस्ट इंपॉर्टेंट. आई थिंक इट्स द सब्जेक्ट फॉर द फर्स्ट टाइम दैट हैज कम इन इंडियन सिनेमा, एंड आई एम सेइंग इट विद एक्सपीरियंस. वेरी गुड. एंड आई मस्ट से वन और टू वर्ड्स अबाउट Ashok. I think he's very pleasant to work with. What you may make a greatest film, but if the cast does not enjoy it during the making of the film, you don't have great memories. And I think it's important to make memories. So we made great memories. We don't meet very often, but whenever we meet with a great amount of love for each other, which we created. So subject bahut acha hai, aur khaskar jab I love working with newcomers. I love working with newcomers because they give their best. Test इनका आप शुरू होने वाला. पहली फिल्म में जो भी इमोशन आप महसूस करते हो, आप वो इमोशन दिखाते हो, वही इमोशन दुनिया तक पहुंचती है और फिर पूरी जिंदगी निकल जाती है उस इमोशन को कैप्चर करने के लिए जो पहली फिल्म बार में बार पहली बार निकली. हाँ, प्रॉब्लम इनके साथ अब आने वाली है. मेरे साथ प्रॉब्लम आने नहीं वाली क्योंकि मैं अनुपम सर को जानता हूँ. मैं जब भी कहीं पर रुकूंगा मैं सर आपके पास आ जाऊंगा, पर आपको टाइम देना ही पड़ेगा क्योंकि मैं आपके घुटने पकड़ के बैठ जाऊंगा. तो मुझे ट्रेलर दिखा देना प्लीज. हां, इज द बैकबोन ऑफ द मूवी. सो इज द बैकबोन ऑफ अनुपम जी, इज द बैकबोन ऑफ द मूवी. बैकबोन सही है तो आगे. और गाने कितने अच्छे हैं इसके गाने. वो गाना तो इन्होंने अभी मैंने कल इनको फोन करके पूछा कि वो वाला गाना क्यों नहीं रिलीज कर रहे जो मुझे सबसे बेस्ट लगता है. तो कहते हमारा वो ट्रंप कार्ड है, हमने बचा के रखा हुआ. एंड द फैक्ट दैट ही कैन सिंग इजीली, इट वाज नॉट दैट ही वाज गुरु रंधावा, दिस पॉप स्टार, दिस कल्चरल आइकॉन और समथिंग लाइक दैट. He was there to sort of sing, and he has an ease about his singing. He has a very pleasing personality, which that's the best thing about this cast. They're very pleasing to IIM. It's not nothing to do with good luck or good looks. It's something to do with having a beautiful heart, and they all, both of them, have a beautiful heart. Guru, why? Guru, yahan pe left mein. Other than jaise Khan hue, Kapoor hue. तो आप कितना टफ कंपटीशन महसूस कर रहे हैं और आपने अपनी जान फूंक दी? हमने देखा है कि मतलब आप मतलब गाना भी गा रहे हैं और मतलब लिरिक्स भी लिखे हैं, म्यूजिक भी कंपोज किए हैं, तो आप टफ कंपटीशन फेस करेंगे क्या है? यार ये क्वेश्चन मेरे लिए होना नहीं चाहिए वैसे. क्योंकि यार वो सारे सुपर लेजेंड्स हैं यार, और हम सब उनको देख देख के मैं बड़ा हुआ हूँ, और मेरा किसी के साथ कंपटीशन है नहीं. मैं अपने आप को ही प्रूव करने में लगा हुआ हूँ फ्रॉम डे वन. जैसे सर ने बोला, मैं भी अपना हर दिन ऐसे शुरू करता हूँ जैसे मेरा पहला दिन है काम पे. मैं पहली बार लोगों से मिल रहा हूँ, पहली बार कैमरा फेस कर रहा हूँ, पहली बार माइक होल्ड कर रहा हूँ, ताकि मुझे ये ना लगे कि मैं ईजी हो चुका हूँ. मैं अनईजी रहना चाहता हूँ सारी लाइफ. और मैं चाहता हूँ जितने भी एक्टर्स हैं बॉलीवुड के, वो मुझे प्यार करें यार, और वो मुझे सपोर्ट करें, मुझे अपनी ब्लेसिंग्स दें. और जहाँ तक गाने कंपोज करने की बात है, आप लोग ही नाराज़ होते हैं अगर मैं खुद गाने इसमें ना गाता या ना लिखता, क्योंकि आप कहते हैं फिर लोगों के लिए गाने इतने करे, अपनी फिल्म के लिए करा नहीं. मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि मेरा कंपटीशन किसी के साथ नहीं है, मेरा कंपटीशन अपने साथ है, और उसी को मैं रोज़ कम्पीट करूँगा अपने आप को. जैसा आपने अभी कहा कि आपका कॉम्पिटिशन आपके साथ है, तो इस कॉम्पिटिशन में कौन विजेता रहा है, एक सिंगर या एक एक्टर? अभी तक तो सिंगर ही विजेता रहा है, एक्टर तो अभी आएगा तब पता चलेगा विजेता है नहीं. बट मैं अपने मन में जीत चुका हूँ. मैं महसूस करता हूँ जब आप एक्टिंग कर रहे हो, पहली फिल्म कर रहे हो, तो जब डायलॉग्स बोल रहे हो आप, जब आप इमोशन फील कर रहे हो, आपको सेट पे पता चल जाता है कि आपने सही करा है गलत करा है. मुझे लगता मैंने काफ़ी हद तक अपना जो मेरे को जो काम दिया गया था थ्रू आउट द मूवी, मैंने अच्छे से निभाया उसको.
और बाकी मैं एक्टर काफी तगड़ा हूँ, आप स्क्रीन पे देख लेना जब आएगी क्योंकि मैंने मेहनत भी करी है और साथ साथ जब आपके साथ इतने सीनियर एक्टर्स हों जिन्होंने इंडस्ट्री को चेंज करा है। मुझे याद है एक रोल था, सीन था जिसमें सर को मैंने डांटना था फिल्म में, मैं अंदर शीशे में जा जाके सोच रहा हूँ यार डांटू के ना डांटू, कुछ बोल उनको चेंज करवा दे ये रोल वो वाला सीन पर्टिकुलर, क्योंकि जब जैसे मेरे साथ कोई भी कॉन्सर्ट पे कोई नया लड़का आके गाना गाएगा उसको लगेगा शायद मेरे को इम्प्रेस करने के लिए गा रहा हूँ, तो मेरे को भी लग रहा था कि शायद मुझे सबको इम्प्रेस करना है, बट जब मैं सेट पे गया जब मैं सबके साथ घुला मिला तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे किसी को इम्प्रेस नहीं करना है, मुझे सिर्फ अपना काम जितना दिया गया वो करना है और सबसे थोड़ा थोड़ा सीख के उस काम को एनहेंस करना है एवरी डे, क्योंकि 30-35 दिन है सेट पे, अगर पहले 5 दिन अच्छे नहीं भी निकले तो अगले वाले दिन अच्छे करता रहूँगा, तो मैं इसी कोशिश में रहा हूँ कि मैं हर दिन अपना बेहतर करूँ, हर दिन सबसे सीख सीख के आगे बढ़ूँ, और आई थिंक वही हुआ है कि आज हमारी मूवी रेडी है और अगर मेरी एक्टिंग सही ना होती तो ये रिलीज ना ही करते मुझे लग रहा है, बट मैंने सही करा मुझे लग रहा है। थैंक यू। हेलो, मेरा सवाल अनुपम जी से, सर सिद्धार्थ फ्रॉम बॉलीवुड हेल्पलाइन। अनुपम जी, बहुत से मीठे पल रहे होंगे आपके लिए, लेकिन कोई एक ऐसा पल कोई जो आपके लिए जहन में रहा हो और वो कुछ खट्टी यादें देता हो, ऐसा कोई पल आपके? जब तक खट्टी चीज़ें ना हो तब तक मीठी चीज़ का एहसास नहीं होता है, खट्टा खाने के बाद ही मीठा खाने का मजा आता है। ऐसा किसी का जीवन थोड़ा, वो रास्ता ही क्या जिस पर खाइयाँ ना हो, वो रास्ता ही क्या जिस पर स्पीड ब्रेकर्स ना हो, वो रास्ता ही क्या जिस पर खट्टी चीज़ें ना मिले। वो एक बड़ी अच्छी कहावत है ना, आई बिल्ड माई कासल बाय द स्टोन्स थ्रोन एट मी। तो अच्छे होना चाहिए, रास्ते में खटास होनी चाहिए, परेशानियाँ होनी चाहिए, उतार चढ़ाव होने चाहिए, तभी मजा आता है रास्ता चलने का, वरना क्या फायदा सीधी साधी सड़क आप चले गए। I welcome problem. I'm a sum total of my failures and my bad experiences, but I don't remember them. There's so much to look forward to life. I'm very fortunate. 3rd June 1981, I came with 37 rupees into the city, and I'm today talking about my 532nd film. इससे ज़्यादा भगवान मेरे लिए और क्या कर सकता हूँ? मैं फिर भी पूछता रहूँ अपने बुरे दिनों को। मेरे साथ ये नहीं हुआ। मैं बहुत खुश हूँ, सब लोग खुश हैं। अब मैं ट्रेलर देखूं, बस हो गए सारे सवाल। गुरु, अब मुझे आपसे पूछना है, पहली फिल्म है, कॉमेडी एक हार्ड सब्जेक्ट है एक्टिंग करना, हाउ इजी इट वाज? क्योंकि हमने देखा है कि स्क्रीन पे यू लुकिंग क्वाइट इजी, यू नो, और जैसे माय कलीग सेड धर्म जी की याद दिला रही, डेफिनेटली चुपके चुपके और उस तरह की जो फिल्में थी ना, वो थोड़ी सी झलक हमें ऐसा लग रहा था आप में, एंड साइड टू यू आल्सो, लाइक यू नो, कॉमेडी कितना इजी या डिफिकल्ट यू फाइंड इट? अनुपम जी तो माहिर इस चीज में, लाइक एक्टिंग के गुरु है, क्या कहना है, उन्होंने कितना हेल्प किया इस चीज? या पहले तो कॉमेडी उस दिन शुरू हो गई थी जिस दिन हमें पता चला था कि जी अशोक सर डायरेक्टर है जिनको हिंदी बहुत कम आती है तो मुझे लगा यार मतलब सारे एक्सपेरिमेंट मेरे ऊपर ही हो रहे हैं क्या लाइफ में। बट देन जब मैंने सर के साथ पहले दिन हमारी तो सब कास्ट मिली, जब पहले दिन सब एक दूसरे का इंट्रोड्यूस हो रहे थे, तो मैंने सर को बोला, मैं क्या सर देखो मेरे को ना मेरी पहली फिल्म है और मैं नहीं चाहता मैं किसी को भी निराश करूं। मुझे सेट पे यही लगता रहता था कि मेरे चक्कर में टेक ज्यादा ना हो, मैं यही दिमाग में लेके घूम रहा था, और टाइम ना खराब हो किसी का भी, क्योंकि वो दिन सबके बहुत बिजी शेड्यूल में से निकल के सब आए थे। फिर मैंने सर जी अशोक सर को बोला, मैं क्या मतलब मेरे को एक्टिंग अभी मेरा पहली बार है, मैं सीख रहा हूँ, मैंने वर्कशॉप भी ली है और मुझे स्क्रिप्ट अच्छी लगती है, मुझे लग रहा है मैं करेक्टर जी सकता हूँ। तो सर को मैंने बोला कि क्या करना है, तो मुझे कहते कुछ नहीं करना है, तूने सिर्फ वहाँ पे आना है, तूने अपने डायलॉग्स बोलने हैं, जो तू फील करता है बस वही फील करना है, और मैंने सारी फिल्में वो फील करा है। और जब हम रुकते थे, जब कभी अटकते थे, जब सर के साथ शॉट होता था तो सर सबको खड़ा करके स्क्रिप्ट पकड़ा के सबके डायलॉग्स रिहर्स करवाते थे, उसमें एक ईजीनेस आ जाती थी, उसमें ऑटोमेटिकली आप जब 3-4 बार करते हो यू नो आप कब आपकी आपका डायलॉग आना है, कब आपने इमोशन देना है, कब होना है जो भी होना है उस सीन के दौरान। तो आई थिंक कॉमेडी हो या जब आप एक बार मैदान में उतर ही गए
तो फिर कॉमेडी हो या एक्शन हो या फिर जैसी मर्जी मूवी हो, फिर आपको आपको चैलेंज एक्सेप्ट करने की आदत हो जानी चाहिए। और मेरे को बहुत टाइम से आदत है यार ये चैलेंज एक्सेप्ट करने की, मुझे अपनी लाइफ एवरी डे और ब्यूटीफुल बनानी है। आई थिंक आई डिजर्व ऑल द बेस्ट थिंग्स इन द वर्ल्ड एंड दिस इज वन ऑफ देम। एंड आई रिमेम्बर कि जब ही थोड़ा कुछ सीरियस हो जाता था, अनुपम सर हमें लेके जाते थे, डमशराज हम खेलते थे, हम वर्ड बिल्डिंग खेलते थे, ही वुड लाइटन अप द होल एटमॉस्फेयर। एंड थैंक यू सो मच फॉर दैट, फॉर रियली मेड द होल जर्नी इजी। एंड नहीं, आई थिंक रोमांस इज अ लिटिल बिट मोर हार्ड फॉर मी बिकॉज़ आई गेट अ लिटिल शाय, इट टेक्स मी अ लिटिल टाइम टू, कॉमेडी आ जाती है। हेलो, दिस इज आस्था फ्रॉम मौसम टीवी। सही, हमें पता चला है कि आप बहुत अच्छा डांस करती हैं, तो मैं पूछना चाहूंगी कि आपकी फेवरेट बॉलीवुड एक्ट्रेस कौन है जिनका डांस आपको बहुत ज्यादा पसंद है? आई मीन इट्स माधुरी दीक्षित मैम। ओके, सो हम आपको थोड़ा डांस मूव करते हुए देख सकते हैं। आज की सभा यहीं समाप्त होती है दोस्तों। अच्छा इशारे दे रहे, मैं चाहता हूँ आप सब गाओगे तो मैं भी गा देता हूँ और उसके लिए जरा शोर में जाना पड़ेगा आप लोगों को। हुक स्टेप चाहिए? हाँ जी। फिर उसके लिए गाना चलाना पड़ेगा, पर उससे पहले मैं दो लाइनें ऐसे गा देता हूँ। इशारे तेरे कंगने दे, तेरे के दिल मंगने दे, मेरा भी दिल चोरी कीता, फैन तेरा बन गया ये। इशारे तेरे कंगने दे, तेरे के दिल मंगने दे, मेरा भी दिल चोरी कीता, फैन तेरा बन गया ये। थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच। जो सर का फेवरेट गाना है, गाने का नाम है राजा रानी फ्रॉम दिस मूवी। अभी रिलीज नहीं हुआ है बट अब सर ने बोल दिया तो मैं उसकी दो लाइनें सुना देता हूँ। दिल दी गल तेनू कहनी मैं, तू मेरा राजा ते तेरी रानी मैं। दिल दी गल तेनू कहनी मैं, तू मेरा राजा ते तेरी रानी मैं, तेरी रानी मैं। अब सर के लिए ट्रेलर ब्रेक किया जाए। yes, yes, yes. शोर मचाओ। Ladies and gentlemen, all eyes on the big screen. One more time, और उसके बाद वो हुक स्टेप करते हैं, कोशिश करते हैं। गुरु बाजी हिटे। कौन बुलाइए? मेरा लगता है कि पहली फिल्म है। Very good, everybody so good, fantastic. Thank you. थैंक यू सो मच सर। और अब टाइम फॉर द ग्रैंड फिनाले, ऑफ कोर्स जैसा यहाँ पे सबने कहा था बाजी। लेडीज एंड जेंटलमैन, कम ऑन, मेक सम नॉइस फॉर साई एंड गुरु रंधावा, वन मोर टाइम। ऑफ कोर्स, एंड अब आप लोगों के लिए सरप्राइज है, हमारे जो मीडिया के यहाँ पे रॉक स्टार्स है ना, उनमें से कुछ लोग मांजरेकर पेट संभालो।